अगर आपको चालान करना है आप चालान कर दो, मैं मना नहीं करूँगा आपको। ये देखो ये कावासाकी की मोटरसाइकिल है, मैं एक बार थोड़ा सा आपको बता भी देता हूँ। दिखने में ज़रूर नॉर्मल लग रही है ये आपको, ये नॉर्मल गाड़ी नहीं है। इसका एग्जॉस्ट भी जो है ये 2.5 लाख रुपए का है। अरे बाबा! जो इसमें डला हुआ है। हाँ, ये वैसे मेरे को 15 की पड़ गई है, 10 लाख की कंपनी से है ये, और सामान वगैरह लगा के 15 की पड़ गई। चुप कर बे कुत्ते।